छींक के लिए कुछ हर्बल उपचार शांतिप्रद हो सकते हैं। तुलसी, ओसिमम सैक्टुम। तुलसी के पत्ते में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल गुण होते हैं, जो खांसी और सर्दी जैसी छींक से लड़ने में मदद कर सकते हैं। तुलसी की पत्तियों को चबाना या तुलसी की चाय पीना छींक के लक्षणों को कम करने में मदद कर सकता है। अदरक, जिंजीफर। अदरक में एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, जो सर्दी और खांसी के लक्षणों को कम करने में मदद कर सकते हैं। आप अदरक को चाय में मिलाकर पी सकते हैं या गर्म पानी में अदरक की पाउडर और शहद मिलाकर पी सकते हैं। हल्दी, तुर्मेरिक। हल्दी में कुछ औषधीय गुण होते हैं, जो छींक से लड़ने में मदद कर सकते हैं। गर्म दूध में हल्दी मिलाकर पीना या हल्दी की मिलावट को खाने में शामिल करना एक प्राकृतिक उपाय हो सकता है।